क्या आप लगातार खांसी से परेशान हैं? क्या आप रात भर सो नहीं पाते क्योंकि आपकी खांसी आपको जगाए रखती है? अगर हाँ, तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम खांसी के कुछ असरदार और प्राकृतिक घरेलू उपचारों के बारे में बात करेंगे। चिकित्सा विज्ञान भी मानता है कि कुछ घरेलू नुस्खे खांसी को जड़ से मिटाने में मदद कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इन उपचारों के बारे में। 1. शहद और अदरक का रस, हनी एंड जिंजर जूस। शहद में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो गले की जलन और खांसी को शांत करते हैं। अदरक में जिंजरोल्स होते हैं जो श्वासनली में सूजन को कम करते हैं। उपयोग का तरीका: 1 चम्मच शहद में अदरक का रस मिलाएं और दिन में 3 बार सेवन करें। 2 हल्दी दूध, टर्मरिक मिल्क। हल्दी में करक्यूमिन होता है जो एंटीवायरल, एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों के साथ होता है जो खांसी और गले के संक्रमण को दूर करता है। उपयोग का तरीका: 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी पाउडर मिलाएं और सोने से पहले पिएं। 3 तुलसी के पत्ते, बेसिल लीव्स। तुलसी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं जो खांसी और सर्दी से लड़ने में मदद करते हैं। उपयोग का तरीका: ताजा तुलसी के पत्तों को चबाएं या तुलसी की चाय बनाकर पिएं। 4 नमक के पानी से गरारे, सॉल्ट वाटर गार्गल। नमक पानी गले की सूजन और जलन को कम करता है और इससे बैक्टीरिया और वायरस को नष्ट करने में मदद मिलती है। उपयोग का तरीका: 1 गिलास गर्म पानी में आधा चम्मच नमक मिलाकर दिन में 3 बार गरारे करें। 5 डॉट लहसुन, गार्लिक। लहसुन में एलिसिन होता है जो एक शक्तिशाली एंटीबैक्टीरियल एजेंट है और खांसी और ठंड से लड़ने में मदद करता है। उपयोग का तरीका: 1 लहसुन की कली को कच्चा खाएं या अपने भोजन में शामिल करें। तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान और प्रभावी घरेलू उपचार जो आपकी खांसी को दूर कर सकते हैं। अगर आपकी खांसी कई दिनों तक ठीक नहीं होती तो कृपया एक चिकित्सक से सलाह लें। अपने आप को हाइड्रेटेड रखें और स्वस्थ रहें। वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और भी स्वास्थ्य संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकें। धन्यवाद।